बैक टू ब्लॉग। कैसे सब लोग होप करता हूँ सब लोग ठीक होंगे। तो आज अपने साथ ये कौन है, CM ब्लॉग्स। हम शॉर्ट फॉर्म में थोड़ा मतलब अभी हम लोग जा रहे हैं, हाँ बाइक पे थोड़ा रैप करवाना है, गोप्रो का हम लोग को सामान लेना है, चलते हैं फिर उसके बाद सीधे बाइक पे भी एलेक्स ब्लॉग का इंतजार करें, मिलते हैं आप लोग। तो भाई आते हैं हम लोग इस पे 220 पे। साउंड सुनो यार, बस साउंड बहुत ही तगड़ा वाला साउंड आ रहा है भाई। बहुत तगड़ा भाई, हद से ज़्यादा तगड़ा साउंड है। क्या फायर शॉट है भाई, गजब है भाई। गजब भाई, एक नंबर। क्या साउंड आ रहा है, वाह भाई वाह। क्या साउंड है मेरे भाई, क्या साउंड है यार। वाह भाई, ऊपर साउंड आ रहा है। ही साउंड है यार, मतलब फायर शॉट तो छूटते ही रह रहा है भाई। भाई डरा दिया इस बाइक ने यार, इस बाइक ने डरा दिया। वाह भाई, साउंड सुनो यार भाई, साउंड साउंड सुनो भाई लोग, साउंड क्या ही गजब साउंड आ रहा है यार। भाई फिर से निकल चुके हैं यार, लेके 220 जो पीछे से सिर्फ और सिर्फ फायर शॉट देती है। हाँ भाई गजब साउंड है यार, साउंड एक नंबर है भाई। ऐसा साउंड मतलब बता दो रहा हूँ, सुपर बाइक वाला फील दे रहा है। मन तो है बहुत ज़्यादा ड्यूक में लगवाने का, लेकिन नहीं हो सकता। जो भाई शॉट छूट रहे हैं ना, बहुत तगड़े हैं। वाह भाई वाह,